इस फ्रिज में कंप्लेन है कि इसका कंप्रेसर बहुत तेज आवाज करता है, हर 10 से 15 मिनट में चलता है, फिर आवाज करता है, फिर बंद हो जाता है और कूलिंग भी बिल्कुल नहीं करता है। 180 लीटर का सिंगल डोर फ्रिज है ये, आप देख सकते हो। हमने इसको स्टार्ट किया तो एकदम परफेक्ट तरीके से स्टार्ट हो गया और लगभग हमने आधा घंटे इस फ्रिज को चलाया। कोई भी प्रॉब्लम हमें किसी भी तरीके की नहीं लगी। पूरा जाल आ चुका है, फिल्टर भी आ रहा था इसका। और हमने फ्रीजर को खोल करके चेक किया तो पूरे फ्रीजर पे आइस फॉर्मेशन आ रही थी, गैस इस तरीके की प्रॉब्लम तभी आती है जब बहुत ज्यादा लाइट फ्लैक्चुएट कर रही हो, बार बार आ रही हो और जा रही हो। यहाँ पे हमने सप्लाई भी चेक की, 235 थी, जो भाई से हमने बोल दिया दोबारा इस तरीके की प्रॉब्लम आए तो आप वीडियो बना लेना, हम आकर के देख लेंगे।